ହାଏ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜି ହେଉଛି ଆମ ଗ୍ରୁପ୍ର ଓପନିଂ। ଏବେ ମୁଁ ଆସିଥିଲି ଗାଡ଼ି ଧୋଇବା ପାଇଁ, ଗାଡ଼ି ଧୋଇକି ଏବେ ବାହାରୁ। ସେଠି ରାଜା ଭାଇ ଅଛନ୍ତି, ରାଜା ଭାଇଙ୍କର ମୋର ବାହାରିବ ଆମର ଖଣ୍ଡଗିରି ଓପନିଂ ହେଉଛି। ଜାଗା ନାଁଟା କ'ଣ? ଜାଗାଟା ହେଉଛି ଖଣ୍ଡଗିରି କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ କ୍ଲାସିକ କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ ଖଣ୍ଡଗିରି ସ୍କୋୟାର। ଇଏ ହେଲା ଆମ ରାଜା ଭାଇ, ଆଉ ଆମେ ସେ ତାଙ୍କ ଟ୍ରେନର୍ଟା ନେଇକି ଯାଉଛନ୍ତି। ଆଜି ଆମେ ଯାଉ ସେଠି ପହଞ୍ଚୁ, ଲେଟ୍ସ ଗୋ। ସେଠି ଦେଖିବା କ'ଣ ହେଉଛି ଆଜି ଓପନିଂରେ। ସେଠି ବିଷ୍ଣୁ ଫିଷ୍ଣୁ ସମସ୍ତେ ଆମର ଗ୍ରୁପ୍ ମେମ୍ବର ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ କିଛି ମେମ୍ବର୍ସ ଆଜି ଆସିପାରିବେନି, ତାଙ୍କର ଟିକିଏ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଅଛି। ସେ ବିଷୟରେ ମୁଁ କଥା ହେବି, ସେ କହିବି। ତ ଏବେ ବାହାରିବା, ଲେଟ୍ସ ଗୋ। ଗାଡ଼ି ଧୁଆ ଅଲରେଡ଼ି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍, ବାହାରିବା।
70 ଟଙ୍କା କମିଯାଇଛି ନା ଗାଡି ପାର୍କ କରିଦବା ନାଇଁ ସାଙ୍ଗମାନେ ଆମେ ସେ ପହଞ୍ଚାଇଛୁ ସମ୍ବି ସ୍ୱାଇଁଙ୍କ ମଣ୍ଡପରେ ତମ ମଣ୍ଡପ ଏଇଟା କହିଦିଅ କ୍ଲାସିକ କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ କ୍ଲାସିକ କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ ୟୋ କ୍ଲାସିକ କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ ହି ଇଜ୍ ଦ ଓନର୍ ଅଫ୍ ଦି କ୍ଲାସିକ କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟାଲ ହିରୋ ଭାଇ ସପୋର୍ଟ କେଜେ ନା ବିତୁ ଆସ ହାଇ ରବିନ୍ ଭାଇ ଦେଖିବା କ'ଣ ସାହେବ ଭାଇ ଆଇଲେ ସାହେବ ଭାଇ ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ଆଉ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଆୱାର ଲାଇନ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅ ସ୍ପେଶାଲ ବାଇକ୍ ଟେନର୍ ନିଜା 1000 ନିଜା 650 ଅର୍ ନିଜା 650 ଆଜି ଆମର ଯେ ସ୍ପେଶାଲ ଗେଷ୍ଟ ଅଛନ୍ତି ସେ ଦୁଇ ମୋଟରସାଇକେଲିଷ୍ଟ ଆଉ ସେ ସବୁ ଆସି 7 ଭିତରେ ପହଞ୍ଚିଯିବେ ଆମେ ଅଲରେଡ଼ି ପହଞ୍ଚିଲୁଣୁ ଆମର ଆହୁରି ବହୁତ ଭାଇମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ଆସିନାହାନ୍ତି ଅଭିଷେକ ଭାଇ ନମନ ଯାହାକୁ ଆପଣ ନେଇଛନ୍ତି ଏନ୍ ଜେ ବ୍ଲକ୍ସ ସିଏ ଆସିନି ସେ ଆସୁଛି ତା ଟିକେ ଇସ୍ୟୁ ବୋଲି ସେ ଆସିପାରୁନି ତା'ର ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଛି ଆସି ପହଞ୍ଚିଯିବ ଏବେ ଆଉ ଆଉ ଯେଉଁ ଆମର 6-7 ଜଣ ଭାଇ ଅଛ ଦେଖିବା ଆଗକୁ କ'ଣ ହେଉଛି
ଓପନିଂ ହେଉଛି ଏଭ୍ରିବଡ଼ି ଇଜ୍ ଟୁଗେଦର ରିଲି ଗୁଡ୍ ଗୁଡ୍ ଟୁ ସି ଏଭ୍ରି ୱାନ୍ ନାଇସ୍ ଆଜି ଆମର ପୁରା ଗ୍ରୁପ୍ର ଓପନିଂ ଆଜି ବହୁତ ମୋତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛି ମାନେ ଆମର ଗୋଟେ ବହୁତ ସଫଳ ଥିଲା ଯାଇଛି ଯେଉଁଟା ଗ୍ରୁପ୍ ଆମର ହଉ ବୋଲି ଆଜି ଏଇଟା ଆଜି ଆମ ସଫଳ ଖାକା ରହୁଛି ଆଉ ଆମ କମ୍ପିନ ପୁରା ମେନ୍ ଲୋକ ହେଲେ ଆମର ଓକେ mixed group as of now we are kind of closed right now because we are still exploring our like what are the rules which we need to follow what are the standard operating procedures as such so we will well how long we can drive how far we can go right and hopefully within the coming months we have one or two YouTubers among ourselves so we have Naman and then we have Ninja Warrior So these guys will be constantly keep us updated on our rides which we will be going through. Maybe I'll just give the mic to one of you. Maybe I wasn't having any such plans to come in, but look, बहुत पहले से समरजीत के भाई जो हैं सो ही हैज़ बीन ईटिंग माई ब्रेन्स ऑल आउट कि यू हैव टू कम यू हैव टू कम बट आई वॉज देयर बैक एट माई प्लेस भद्रक एंड आई जस्ट ड्रोव इन द इवनिंग कटक में एक रात क्या था अवंतुरा का एक टेस्ट राइड इवेंट था एंड देन नाउ वी जस्ट क्विकली रैश्ड इन हियर एंड नाउ व्हेन द वेरी फर्स्ट आइडिया जब प्रसन्नजीत भाई एंड some of the members they disclosed this fact that they were launching a new club so usually idea kya rehta hai ki club ka matlab hum clubs banate kaise pehle to bahut lame se clubs the usually dealership clubs ya fir kahin ek jagah pe hamesha ride karte hain to uske naam pe ek club ho gaya but I guess we all will share that same thing that a club always means that most of the guys who are a member of that part a member of that clan should be having a same mindset ek attitude same hona chahiye ek mindset same hona chahiye bahut important hai ki aapka kharcha karne ka jo tarika hai wo bhi same ho because agar aap ride pe jaate it's a very practical thing okay if you are going on a ride I'm riding with somebody who lives a luxurious life and he cannot sustain an indian bathroom then kya hoga na hum jab kahin pe rukenge and we will be feeling ki humko yahan pe rukna hai hum yahan pe to time spend karenge usko bolega nahi मुझे एक फाइव स्टार होटल चाहिए सो दैट्स वेयर डिफरेंसेस आना चालू हो जाता है सो ऑलवेज कीप दैट थिंग इन पॉइंट कि आप जैसे लोगों के साथ मिलते हो यू शुड बी हैविंग अ वेरी वेरी गुड रैपो विद देम यू शुड बी हैविंग द सेम फ्रीक्वेंसी तभी जाकर के आप एक चीज़ को आगे बढ़ा पाओगे और एल्स क्या होगा कि आगे जाएगा उच्च तक जाएगा बट फिर स्टार्ट होना चालू हो जाएगा टूटना चालू हो जाएगा सो ऑलवेज मेक श्योर दैट यू ऑल आर हैविंग अ ग्रेट रिदम विद इन योर सेल्फ हम लोगों का ऐसा है कि अगर इफ समर इज डूइंग आई मीन डोंट कोट दिस एनीवेयर बट इफ समर इज डूइंग 250 प्लस समवेयर एंड आई एम ऑल्सो ओवर देयर एंड चिचिन इज ऑल्सो ओवर देयर पुनी का तो बाइक नहीं जा सकता नहीं तो अगर स्पीडो एरर सो इफ वी ऑल आर फ्लाइंग समवेयर देन वी ऑल हैव अ वेरी वेरी गुड रैपो इवन समर डजंट वेयर अ सेना इंटरकॉम वो इंटरकॉम्स यूज नहीं करता क्योंकि वो भगवान है तो उसको जरूरत नहीं पड़ती बट वी ऑल आर ह्यूमंस हमको पहनना पड़ता है सो वी ऑल कीप कम्युनिकेटिंग कि आगे क्या हो रहा है क्या नहीं एंड वेयर डू वी टेक दैट नेक्स्ट टर्न इफ आई एम फाइंडिंग इवन अ स्मॉल पॉलिथिन बैग फ्लाइंग ऑन द रोड आई इंस्टेंटली वॉन्ट देयर इज समथिंग अप अहेड सो दैट एवरीवन ड्रॉप्स देयर स्पीड वी कैनॉट टेक एनी कैजुअलिटीज एनीवेयर बाइक्स खरीदना मतलब चलाना तो है सो वी कैनॉट अगर वैसे चलाना है तो हम लोग स्प्लेंडर चलाते हैं या फिर पैशन चलाते हैं बट इफ समबडी इज हैविंग दैट स्किल एंड दे आर विलिंग टू एक्सपोज इट यू कैन नॉट अ प्रॉब्लम बट द अल्टीमेट गोल इज नॉट डिस्टर्बिंग एनी सिंगल पर्सन ऑन द रोड अगर हम किसी और को डिस्टर्ब करते हैं उसकी तरफ से गाली पाते हैं एंड वो घर पर जाकर के बोलता है यार कोई तो एक खास हालात नहीं कर दिया था रोड सो वो नहीं सुनना है सबसे गंदा डील होगा अगर आप जिससे शादी करने वाले हो आप अपने फादर इन लॉ को वैसा ओवरटेक मारते हो वो घर जाकर के आपको don't do that baki I have a great brotherhood as you have already written on your banner biking brotherhood
कीप दैट ब्रदरहुड थिंग वेरी वेरी इंटैक्ट. बहुत कॉमन सा यूज टर्म है एंड बहुत इजीली हम लोग उसको डाल देते हैं ब्रदरहुड है हम लोगों के बीच में. बट यू नो व्हाट रियल ब्रदरहुड मींस लाइक व्हेन यू आर ऑफ द बाइक्स इफ यू आर जेलिंग वेरी नाइसली विद ईच अदर इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग योर लैंग्वेज. अगर मेरे पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम है अगर उसको टेंशन है ना दैट इज ब्रदरहुड. दैट इज एब्सोल्युटली प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ ब्रदरहुड. वो उस चीज को आप तोड़ नहीं सकते कहीं पे. सो यू नीड टू डेवलप दैट काइंड ऑफ थिंग. जिस दिन आपका वो चीज डेवलप हो गया ना यू विल सी आपके कोई भी एक ऐसा आपका आपके क्लब का एक ऐसा कोई भी राइड नहीं होगा जिसमें कि एक बंदा टेंशन के साथ राइड कर रहा होगा. दे विल बी ऑल राइडिंग हैप्पीली बिकॉज दे आर एंजॉइंग ईच अदर्स कंपनी. एंड हम लोग का तो अभी ऐसा हो गया कि अगर एक राइड पे वो जा रहा है बट मैं नहीं जा रहा हूँ तो उसका भी मूड खराब हो गया. अरे यार नहीं जा रहे तो हम लोग ड्रॉप कर दें. व्हाई? बिकॉज वी आर दैट मच इंटीमेट विद ईच अदर्स. हम लोग I mean, not on the bed, but off the bed, we are very, very intimate with each other. And we gel along very nicely. What will you say? A lot of congratulations to all of you because you have formed a club another. That as Suman said that before forming a club, you need those crew members and all. Sorry, I said crew. The word crew is keep on wrapping up my head. It's like, well, you have the same set of mindset. That's the foremost thing you have. Because you need to hang around with your friends which have the same mindset because we will be riding in a particular like have a group and all. So, वैसे ही है तो आप ऐसे चलाइए और एज ए मेंबर ऑफ मोटरसाइकिलिस्ट और क्या बोलूँगा आप इट्स लाइक ऑल द बेस्ट यू थैंक यू. चलो हाय गाइस यू गाइस नो मी एज कुनी बट माय नेम इज पीयूष एंड आई एम फ्रॉम द टीम ग्रुप. सो nothing much to talk about because I guess Suman or Saman ne basically sab kuch batai diya hai. But talking about the group, congratulations to one of you, you know, to form a group like this. So mindset hamesha same hona chahiye and the most important is har dusre bande ko tum understand karo. Aisa nahi hai ki uska kuch financial issues ho sakte hain, kuch bhi ho sakte hain. So try understanding your partner. क्या तुम्हारे पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, अच्छा हो रहा है कि नहीं हो रहा है. सो जैसे हम लोग ज़्यादा जलप क्यों हैं, हम ज़्यादा क्लोज क्यों हैं, बिकॉज वी अंडरस्टैंड ईच अदर वेरी वेल. सो ग्रुप के अंदर जितने लोग हो आई विल सजेस्ट यू कि सब अपने दूसरे को एक दूसरे को समझो, अंडरस्टैंड करो कैसे क्या. हर किसी की कुछ खासियत है, किसी की कुछ कमियाँ हैं, उसी कमियों को कैसे तुम और अच्छा करा सकते हो उस बंदे के अंदर. Someone is good at getting into fast speeds and someone is not good at that. Do not challenge that guy. If you want ki bhai wo banda zor se chalayega to usko problem ho sakti hai, then do not chase him. Do not ask him to you know go ki bhai kya slow chala raha hai, tez chala na. No, nahi ji. They used to ride so fast. Even I go back to them. Main unke saath hi rehta hu but main itna khinchta nahi hu apne aap ko because I know my limits. Main kyun itna khinchu jabki mera gaadi utna lega nahi, main khud utna khinch nahi paunga. So why would I chase for them? So har bande ko support karna chahiye us level pe. तो बेसिकली दे हैव टोल्ड एवरीथिंग, सब बता चुके हैं एवरीथिंग अबाउट राइडिंग और बॉन्डिंग. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन टू ईच एंड एवरीवन. थैंक यू. सो रियली आई एम फीलिंग गुड लाइक अ न्यू ग्रुप हैज इवॉल्व्ड आउट. सो आई पर्सनली लव मेनी ऑफ देम, मेनी ऑफ यू. सो अच्छा लग रहा है. तो मैं पहले से शुभ्रांशु का देख रहा था स्टेटस दैट यू गाइज आर स्टार्टिंग, अभिषेक को भी देखा था बहुत बार, देन अच्छा लगा. देन उसे भी जानता हूँ, मेरा कॉलेज का जूनियर है सौरभ. सो बेसिकली आप मतलब जब भी राइड करते हो तो जैसे हम लोग स्पीड ये तो जैसे आप थोड़ा बहुत फास्ट चलाते हैं, पीयूष बोला तो जो फास्ट ज़्यादा चलाते हैं तो आगे रह जाते हैं, तो जो स्पीड मतलब इतना कोप अप नहीं कर पाते हाई स्पीड तो आराम से पीछे भी आ सकते हैं. वैसा कुछ नहीं, ज़बरदस्ती नहीं कि आप ये करें. देन गियर्ड अप तो सब रहते हैं बेसिकली, वो भी अच्छा है. देन आप जो पहले बात बोले कि लाइक जो ग्रुप फॉर्मेशन हुआ, यू केम टू नो ईच अदर, यू स्टार्टेड राइडिंग बिकॉज आउट फ्रॉम द डीलरशिप पॉइंट. सो स्लोली यू लाइक माइंड्स पीपल ऑफ सेम माइंड सेट, सो यू कोप्ड अप एंड यू केम टू नो ईच अदर फ्रॉम द ग्रुप. दैट इज अ वेरी गुड थिंग.
So I'll suggest you to keep it like in a closed group. Make it a closed group. Don't be open. Slowly, slowly, with time, people will be approaching you. Make them write with you. Know that person personally. Matlab, wo jaisa bola, on the bike and off the bike, how he behaves. Then wo sab dekhe. How a person treats somebody who can never be helpful to him. That tells a lot about a person. अगर वो बंदा मेरे कुछ काम का नहीं है और मैं उसको कैसे ट्रीट कर रहा हूँ, ट्राई टू जज दैट थिंग बिकॉज दैट टेल्स अ लॉट अबाउट अ मैन. वो चीज़ जान लो, देन मिक्स अप विद द पर्सन. वो आपको बहुत हेल्प करेगा. बहुत ज़्यादा. सो कांग्रेचुलेशंस टू ईच एंड एवरीवन. प्लीज कीप गोइंग, कीप राइडिंग. थैंक यू. गुड फूड. हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल निंजा वॉरियर हियर. सिद्धन सब कथा मुझे कही पार नी जेहेतु आम जल्दी जल्दी थी मुझे कही पार नी से आम बहुत मानने वीडियो देखा मिले बहुत मजा करचु. ओपनिंग डे बहुत बढ़िया है. दी मोटर साइकिल लिस्टर भी समय आपड़ो देखा मिले आने तो बहुत डिस्कसन भी है आम ग्रुप रिगार्डिंग केमी कौन रही के रईडिंग करमती तो आम आप सब से भिडियो देखिए आो भिडटे मुझे एंड कर कैमेरा चार्ज सर जाता है और मो ग्रुप भी चार्ज सरगला तो से एंडिंगटा करें मत आउ थे भिड बनवाई पड़ा तो मो चैनल को सब्सक्राइब करने भूलें लाइक करूँ सब्सक्राइब करूँ आपण के सांग भी अच्छा आपण सांग सहित भी भिड को सेयार करूँ. तो मोर नेक्स्ट वीडियो जेहे तो ग्रुप ओपनिंग होगा तो आगे बहुत भल भल राइड हम आउे रिसेंटली गोटे राइडर गोटे प्लान अच्छे आम जबार अच्छी तो आप चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन टा को दबाव भूलें तो मोर नेक्स्ट वीडियो अपेक्षा करूँ आउ राइड सेफ राइड विथ केयर्स.